Subhanallah bihamdihi rubbal alamin. Subhanallah bihamdihi rubbal alamin. Subhanallah bihamdihi. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد خادم الجود والكرم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد علي الفالق الله اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أما بعد الله سبحانه وتعالى نے ہمیں اتنے خوبصورت اور پیارے پیارے اعمال عطا فرمائے عبادت کی شکل میں, تو ہر اعمال ایسا ہے جو بہت قیمتی ہے, بالخصوص ایک لحاظ سے تو بہت قیمتی ہے کہ ہر عمل کے بعد اس کا کوئی مقصد ہے, اس کا کوئی رزلٹ ہے. ظاہر جب انسان وہ عمل کرے گا تو اس کو مقصد وہ رزلٹ حاصل ہونا, جیسے ہم خوراک کھاتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں تو نرش مل جاتی ہے, یعنی طاقت پکڑتے ہیں, توانائی جاتی ہے انسان, کھانے کا رزلٹ نکلتا ہے, انسان طاقتور ہوتا ہے. اس سے اللہ تعالیٰ نے جو اتنے اعمال ہمیں عطا فرمائے ہیں, ہر عمل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک رزلٹ دیا ہے, ایک مقصد دیا ہے, جو ظاہر ہے اس کو ہمیں ملنا چاہیے. جیسے نماز ہے, ماشاء اللہ پانچ وقت تو فرض ہے, ویسے بھی نماز پڑھتے ہیں, اعمال کے اندر حج ہے, زکوٰۃ ہے, روزے ہیں, جسے روزوں میں تو ہم ماشاء اللہ گزر رہے ہیں اس عمل کے ساتھ. نماز ایک ایسا فریضہ ہے کہ پانچ وقت ہمیں ادا کرنا ہے, تو اس کے لیے اللہ پاک نے جو فرمایا ہے نماز کے لیے کہ نماز جو ایک کام کرتی ہے, فحش کاموں سے روکتی ہے, برے کاموں سے روکتی ہے. ظاہر اس کا ایک رزلٹ ہے جو ہونا چاہیے, جب انسان نماز پڑھے تو اس چیز ہمارے سامنے ہونی چاہیے, بہت ضروری ہے. تو یہ تو نماز کا کم سے کم رزلٹ ہے, ورنہ تو جو اس کا اغلا مقام ہے جو ابتدائی سمجھ لیں, نماز کے بعد انسان جو فحش کاموں سے رکے. طاعت اس پہ یہی ہے جو بتایا گیا کہ بھائی انسان نماز تو ایک ایسی چیز ہے کہ اس میں تو یہ کیفیت ہونی چاہیے آدمی کی, جیسے وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہے, یہ ایسا نہیں تو اللہ اس کو دیکھ رہا ہے. اور یہ بھی ہے کہ نماز تو مومن کی معراج ہے, معراج کتنا بڑا رتبہ ہے. لیکن اس کے برعکس جب نماز پڑھنے کے بعد تو یہ رزلٹ نظر آتا نہیں, بلکہ استغفر اللہ, بہت سے دفعہ کسی کو نماز کے لیے کہا جاتا ہے کہ بھائی تم نماز پڑھو, تو اس کی طرف سے ایک عجیب جواب آتا ہے, عجیب بڑے دیکھے نمازی ہم نے, فلاں نمازی دیکھو کیا کرتا پھر رہا ہے.
वो देखो उसका हाल देखो, नमाज पढ़ा, अपने आप को नमाजी कहते हो, मस्जिद में तो भागते थे, और देखें ये क्या काम कर रहा है, ये क्या रिजल्ट है। तो बहरा ये तो गलत बात है उसकी, जो ये कह रहा है वो भी गलत है, उससे तो बेहतर नमाज पढ़ रहा है कम, वो तो पढ़ भी नहीं रहा। लेकिन एक बहाना तो मिला ना उसको देख कर, ये क्या नमाज पढ़ रहा है और देखो काम कैसे कर रहा है, तो रिजल्ट तो अपोजिट से आ रहा है मामले का। तो देखो नमाज कहती मैं बुरे कामों से रोकता हूँ, वो तो नमाज पढ़ने के बाद ही बुरा काम करते हैं, फौरन उसी वक्त जो कुछ कहा गया है नमाज के अंदर उसके बिल्कुल मुखालिफ होता है वो। जितनी दुआएं मांगी नमाज में हमने, नमाज तो पूरी दुआ है ना, जितनी दुआएं नमाज में मांगी जैसे सलाम फिरने के बाद उसी लम्हे कोई काम वो देखने आप कर रहे हैं, तब ये कितनी अजीब बात है। तो इसकी आखिरत में क्या होगा इसके साथ, तो रिजल्ट ही नहीं निकला, बल्कि और लोग मुनहरिफ हो रहे हैं ऐसी नमाज से। तो हमारे हज है, हज के लिए तो देखें क्या रिजल्ट निकलना चाहिए, इसका मकसद क्या है कि भाई हज के बाद तो उम्र के बाद तो आदमी ऐसा हो जाता है जैसे माँ के पेट से निकल के मासूम हो गुनाहों से। तो आप देखने फिर हाजी साहब का हाल क्या होता है, हज वहीं छुड़ाते हैं अरफात में मेरे ख्याल सारा, उसके बाद फिर वैसे जैसे न जिसम में कोई तब्दीली नजर आती है, न अखलाक में तब्दीली नजर आती है, न कोई बातें में तब्दीली नजर आती है, किसी जगह को तब्दीली नजर नहीं आती। जय करे ना अल्लाह के अमल को, जय करना हो नहीं तो अल्लाह जिंदगी मौका दिया इंसान को, जैसे नमाज का मौका अल्लाह पाक ने ता फरमाया, ये हमने असर पड़ी है कि क्या कीमत है इसकी, जान सकते हैं कितनी बड़ी अल्लाह ताला ने इसके हमें इनाम दिया है कि जिसका आदमी को तसव्वुर भी नहीं कर सकता, क्या क्या इसके अंदर अल्लाह ने पोशीदा की है राज इन सजदों के अंदर, रुकू के अंदर, खास तौर पर इस वक्त में असर के वक्त। और चीज तो नहीं, अगर हमने रिजल्ट ना लिया, नमाज पढ़ के गया फौरन वही काम, उससे बदतर काम, जाय किया ना वक्त हमने अपना, दोबारा आएगा वक्त, ये वक्त तो नहीं आएगा, कल आ जाएगा असर का वक्त, आज तो गया, ये तो कांटा पड़ जाएगा इंसान के पे, इसमें तो जो है रिजल्ट मिल गया नमाज से, जय हो गया ना वो तो एक नमाज तुम्हारी, एक नमाज तो इंसान की वही होनी चाहिए जो रिजल्ट निकलता है। अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़ के निकले तो कोई फौश बात ना हो, कोई बुराई ना हो, बच्चे हाई स्टैंडर्ड तो यह अल्हम्दुलिल्लाह नमाज के बाद मेराज होनी चाहिए, इतना मस्त हो जाए नमाज में, रिजल्ट नहीं निकला हज का, रिजल्ट नहीं निकला, जय कर दिया। तो इसी तरह हर अमल के लिए ज़कात जो है इंसान जिस्म को पाक कर देती है। और रमज़ान तो हम रमज़ान में तो हमारे माशाल्लाह, इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ ये बात, इसलिए कह रहा हूँ नमाज के बाद तो फिर नमाज आएगी तो आदमी शायद कोई उस पर जोर वगैरह लगा ले, समझ जाए। तो ये तो भाई साल के बाद आएगा रमज़ान, तो जो है एक साल के बाद अल्लाह नसीब कर दे वरना तो फिर जिसकी छुट्टी होनी है छुट्टी होनी है, दुनिया से जाने या फिर। तो नमाज का भी तो अल्लाह ने रिजल्ट बताया ना है कोई, लल्लकुम तत्तकुम, बड़ा इनाम, बहुत बड़ा इनाम कि ये ऐसी इबादत मैं तुम्हें दे रहा हूँ कि जिसने इस इबादत को अदा किया सही तरीके से पहले रमजान से लेके 30 तक, ये बहुत बड़ी इबादत है, कम चीज़ तो नहीं ना, खाना पीना सहना सब जो शहवात हैं अल्लाह ताला ने बंद करा दिए हमारे, देखने में तो बहुत बड़ा मुजाहिदा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये कोई एक रोटी की टुकड़ा आप खाएं तो अंदर हलचल मच जाती है इंसान के जिस्म में, वो विटामिन बन गया, फलां बन गया, फलां बन गया, फलां बन गया, फलां ताकत आ गई, अल्लाह के एक अमल करें उसमें ताकत नहीं आएगी रूहानी, सोचने वाली बात है, उसकी कोई रूहानी ताकत नहीं है। एक जो मामूली चीज़ है उससे तो हमारे जिस्म में ठीक ठीक हमारे जो जिस्म है वो तब्दीली आ जाती है थोड़ी सी चीज़ से भी, तो एक इतना बड़ा अमल जो रूहानी अल्लाह ताला की तरफ से अता किया गया है, इसको फ़र्ज किया गया, उसको करने के बाद कुछ असर ही नहीं हुआ, अंदर रूह में कुछ हलचल ही नहीं आई, कोई तूफान ही नहीं आया,
जैसे आए वैसे बस करते सीधे नमाज पे चले गए। सबसे पहले रमजान में दाखिल हुए थे, बड़ा इतला भी पढ़ेंगे, कुरान की इतनी तलावत कर लिए कर ली, ना कोई मफहूम नहीं है ये रमजान का, कोई मफहूम नहीं है, मकसद नहीं कि मैं तुम्हें रमजान इसलिए दे रहा हूँ तुम्हें एक इतना कुरान खत्म करना है, मैं तुम्हें रमजान इसलिए दे रहा हूँ तुम्हें ये करना है। अब कुरान से आदमी मुत्तकी कैसे बन जाता है? बाकी ऐसे ऐसे लोग हैं यहाँ तो अब कि उनको तो आप बड़ी ऊंचे आलमों की लिस्ट में शामिल करें, इतना नॉलेज इन लोगों के पास, यहाँ के लोगों के पास जिस वक्त बोलते हैं वो कोर्ट में आके इस्लाम को तो आदमी दंग रहता है, कैसी कैसी हदीस और कैसी कैसी चीजें बयान करते हैं, मुकम्मल इल्म हासिल किया है, पढ़ा है बताओ। तकवा और चीज है, इल्म हासिल करना और चीज है। अब ये सोचने वाली बात है, बहुत सीरियस बात है हमारी जिंदगी का, इट्स वेरी सीरियस थिंग। मैं नमाजी हूं भाई, तू कहां से नमाजी है? इसी तरह तसव्वुफ में हम चलते हैं, ये फलां के मुरीद हैं, हर साहब के मुरीद हैं, फलां के मुरीद हैं, मुरीद का मफहूम क्या है? ये तो सोचे लोगों को मुनहरिफ करते फिर हैं, जैसे ये नमाजी है कि जी आपका मुरीद फलां देखो क्या काम करता है, शक्ल तो बनाई, ये क्या क्या करतूत देखें जी उसकी, फलां देखें कितना बड़ा है, किसी तौबा कर लेना और तौबा के बाद अल्लाह सुब्हान क्या वादा किए हैं इस लाइन पर तसव्वुफ में, आप सोचें। और कितना घटिया बना दिया उस मुल्क को हमने, कितना घटिया बना दिया, पूरे सिलसिले को बदनाम कर देते हैं। हर नेक अमल पे अल्लाह ने रिजल्ट रखा है, जिस वक्त आप किसी इंसान से तौबा कर रहे हैं, बैत हो रहे हैं, मुरीद बन रहे हैं, रिजल्ट सोचें क्या है इसका, क्या मफहूम क्या है, मकसद क्या है। खुद बदनाम हो रहे हैं, सिलसिले को बदनाम कर रहे हैं, अपने शेख को बदनाम कर रहे हैं, या ऐसे मकसद हासिल कर रहे हैं, लेना चाहिए आप। तो कोई भी नेक अमल आप करें उसमें तो होना तो ये चाहिएगा, आदमी किसी की आदत पर तौबा की तो लोग चलते फिरते कहें सुभान अल्लाह, क्या अल्लाह ने इनकलाब लाया, कितना फर्क पड़ा इसके जिस्म पर, इसकी जिंदगी पर, ऐसा था ऐसा हो गया, वहां तो ऐसा था वो वैसा हो गया, उल्टा ऐसा हो गया, ये तो पहले तो ऐसा था जी वैसा हो गया। ये मतलब एक सोचने वाला मुकाम है कि किस तरह हम बिट्रे करते हैं और धोखा देते हैं अपने आप को भी, कुरान ने कहा खुद अपने जुल्म करते हैं अपने नफ्सों पर, ये लोग इंसान जो है अपने आप को धोखा दे रहे हैं, इंसानों को क्या धोखा दे सकते, मैं नमाज पढ़ के गया हूँ और फिर बुराई कर रहा हूँ, फाश हरकतें कर रहा हूँ या कर रही हूँ, औरतें भी सुन रही होंगी, सुन वो ज़्यादा तूफान मचाती हैं, बस जी इतने हमने सिपारे कर लिया और वजीफा ये वजीफा। असल चीज़ तो ये है कि उसका रिजल्ट आपके सामने आना चाहिए, आज की नमाज पढ़ी है इसमें क्या चीज़ मिला हमें, क्या लेके जा रहे हैं मस्जिद से, अल्लाह के घर आए हैं तो रमजान है, रमजान को आप मामूली चीज़ तो नहीं समझ सकते, तो बहुत बड़ी चीज़ है, इसका क्या रिजल्ट होना चाहिए अल्लाह ने क्या, जब इंसान इस रमजान से निकले रोजे से क्या हुआ, हमें मुत्तकी हो अल्लाह हो कैसा अल्लाह सुबहाना तआला ने, और होते हैं लोग भाई ये नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, एक रमजान के बाद सुबहानअल्लाह जिसने रमजान को सही पकड़ लिया तो जो अल्लाह ने कहा वो मिलता है, जो चीज जिसमें जो चीज रखी है वो तो है, एक गंदम के अंदर अल्लाह ने ये नरिशमेंट रखी है कि ये विटामिन मिलेंगे, मिलते नहीं मिलते, एक सेब बनाया अल्लाह ने टांग दिया दरख्त के ऊपर, बनाया अल्लाह ने टांका किस पर, दरख्त पर सुबहानअल्लाह, दरख्त पर टांग दिया उसको, अब वो देखने में तो नजर आ रहा है कि और चीजें भी देखें वो चीजें, लेकिन जैसे इंसान उसको देखेगा रिसर्च करेगा खाएगा तो क्या क्या चीज उसमें निकलाएंगे, आयरन निकलाएगा, फलां निकलाएगा, ये चीज निकलेगी, ये चीज निकलेगी, मौजूद है तो जाती है पेट में, तो ये जो हम रमजान के अंदर है तो चीज मौजूद है तो अल्लाह पाक कह रहे हैं, इसमें तकवा है या नहीं है कि बाहर से तो नहीं आएगा, इसमें तो है, मिलता क्यों नहीं हमें, भाई ऐसा रमजान तो कोई फायदा नहीं गुजारने की, ऐसे सरकार ने सुना कि तो खाना पीना छोड़ देने वाली बात है, तुमने वो चीज़ तो ली नहीं जो मैंने जिसलिए मैं तुम्हें रमजान दिया था, मुत्तकी बनकर निकलो, गोया कि मुत्तकी का जो इनाम ये तो अल्लाह ताला ने तो पूरे कुरान में मुत्तकियों की तारीफें की हैं,
और जन्नतों के वादे पत्नी है। एक तो जो इंतहा वाली तारीफ जैसे अमल की तो बोलते इंतहा जो की है मुत्तकियों की तारीफ है, वो इनाम रखा है इसका। नमाज को कहना बुराई छुट जाएगी, यहां देखा तकवा मुत्तकी हो जाता है आदमी। अल्लाह अकबर, इतनी जबरदस्त इबादत है, जितना बड़ा मुजाहिद है आप ये देखें कितना बड़ा अल्लाह का मुत्तकी हो जाता है। मुत्तकी होना की मामूली बात है, क्या क्या इनाम है इसका। फैन अल्लाह जबल मुत्तकीन कुरान कहता है, फैन अल्लाह जबल मुत्तकीन, अगर जब मुत्तकी बन गया तो खत्म। मुत्तकी के साथ तो अल्लाह मोहब्बत करता है, फैन अल्लाह जबल मुत्तकीन, जिससे अल्लाह मोहब्बत करेगा तो उसको फिर कैसे कैसे इनाम आखरत के अंदर होंगे उसकी मुहिम बताए। रमजान गुजारने के बाद कितनी बड़ी चीज दी है, किससे पूछो जिसको दुनिया से जा चुके हैं रमजान से पहले, तो किस कदर माथा रखते उस वक्त कि यार ये रमजान मिल जाता तो हम तख्वा अख्तियार कर लेते और हमारी जिंदगी कहां से कहां पहुंच जाती। ये देखो ऊपर वाले क्या कर रहे हैं, हम जमीन के अंदर हैं, रो रहे हैं इस रमजान के लिए, और ऊपर वाले देखें किस तरह इसको जाया कर रहे हैं। रस्म बना लिए, रसूम बना लिए, अपने अपने मकसद हासिल करने के लिए रमजान में दौड़े हैं, किसी मकसद भाग रहे हो, किसी हिसाब से कर रहे हो, किसी असल गम किसी को नहीं की याद, जो तख्वा रखता है उसको मैं हासिल कर लूं। हमें तो पहले रमजान से तहनों के अंदर उतर जाना चाहिए कि अल्लाह सुब्हाना तआला के नई से अंदर तकवा रखा है तो ये तो हासिल करना है हमने अल्लाह से। हर वो सबाब इंसान अख्तियार करे मुकम्मल तौर पर, हर वसाइल अख्तियार करे कि बेहतर से बेहतर मेरा रमजान गुजरे ताकि मैं इस रमजान से मुत्तकी होकर निकलूं। देखने में तो सारे बराबर होंगे रमजान के रोजे रखने वाले, लेकिन उसमें कोई शक नहीं, सब एक जैसे हैं, एक ही से खा रहे हैं, छोड़ रहे हैं, पहन रहे हैं, लेकिन बीच में वो लोग भी होंगे अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने पहले रमजान से ये नीयत की होगी कि मैंने मुत्तकी बनना है, बस बहुत ज़ाया होगी जिंदगी मेरी, बड़ी ज़ाया कर ली जिंदगी मैंने, और शुक्र है अल्लाह का इस रमजान से पहले मुझे मौत नहीं आई वरना मैं जहन्नुम में चला जाता है, चली जाती। क्या हाल था मेरा, कैसी जिंदगी गुजारता था मैं, कितने गंदगी मेरे जिस्म के साथ लिपटी हुई थी, कैसे कैसे खराफात और बुरी चीजें थी जो मेरे जिंदगी में दाखिल थी। अल्लाह ने करम फरमाया और मुझे जो है ये इनाम दे दिया रमजान का, तो बस अब तो मैंने जो है अल्लाह का लाख लाख करोड़ करोड़ शुक्र है अल्लाह ने मौका दे दिया मुझे, बस ये चांस मैंने जाया नहीं करना। होना तो ऐसे चाहिए था ना, ये नहीं आप कर लो कौन सा वक्त अब तो माशाल्लाह अभी आधा रमजान तो पड़ा है, आखिरी वक्त कल्ला अल्लाह तो बड़े करीब है, वो पिछला भी लगा देंगे चल वो भी सीनियत के साथ गुजरे। ये जब मैं कर रहा हूँ तो मकसद तो यही है मेरा, मैं अपने आप को मुखातिब हूँ उस चीज़ से कि इस नीयत के बगैर जो 15-16 रोजे गुजारे तो जय कर दिए हमने, खजूरों में पानी के चक्कर में गुजार दिए रोजे सारे, तलाबियों में और इस चक्कर में गुजर गए रोजे हमारे सारे। आज से हमें नीयत कर लेनी चाहिए इस चीज़ की कि भाई जो इसका मकसद है इसको मकसद को हासिल करना है, निकले तो जिंदगी में हमारी तब्दीली हो, और मैंने कार किया रमजान ये भी किया ये भी खत्म। बड़ा सोचने वाली बात है कि भाई इसको कैसे हल किया जाए, इस मसले को हम नमाज में पढ़ रहे हैं सब रिजल्ट क्यों नहीं आ रहे हमारे। सादिक मस्तूक नबी आखिर जमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फार्मूला बयान फरमाया है, इसमें एक तरकीब बयान फरमाई है, क्या खूबसूरत इलाज होगा इस चीज का कि तुम्हें मिल सकता है नमाज पढ़ो तो नमाज के बाद बुराई खत्म हो सकती है, हज करो तो हज के बाद ऐसे वापस आ सकते हो जैसे माँ के पेट से बच्चा निकलता है, रमजान रखो तो यही हो रमजान में निकल तुम ऐसे निकल सकते हो कि मुत्तकी बन के निकलो। कौन बता रहे हैं ये, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितना करम है उनके साथ। देखो मैं तुम्हें एक तरकीब बता देता हूँ, अल्लाह के नबी फरमाते हैं इसको अख्तियार कर लो तो रिजल्ट मिल जाएगा। बड़ा अजीब तरकीब बताई है, देखिए क्या अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, सुनो हदीस, और ये हदीस छोटी नहीं है, चार सहाबा करम अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु,
साद बिन वक्कास रदी अल्लाह तआला अन्हु, अब्दुल्लाह बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अनस रदी अल्लाह तआला अन्हु, मुख्तलिफ जगह पर इसी मफ़हूम के साथ इस हदीस को बयान किया है। कितनी बड़ी चीज है ना, क्या इंसान अगर इसको पकड़ ले सारी जिंदगी हर इबादत उसकी नजर ले रहा है, उसने नमाज पढ़ रहा है तो खत्म हो रहा है, हज कर रहा है तो मासूम आ रहा है, रोजे रख रहा है तो मुत्तकी बन रहा है। समझनी पड़ती है ये बात, नबी अकरम ने इरशाद फरमाई है, गौर करना पड़ता है इस बात पर, बन जाता काम, क्यों ना बने। जब आपके आपने फरमा दिया तो उसके बाद बात क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह होगा वही जो आपने फरमाया। बताऊं भाई काम की चीज है ना, नहीं कितना सारा जिंदगी इंसान की तब्दील है, अच्छे मुरीद बन जाएंगे हम, फ्लडबाजी छोड़ देंगे, अच्छे नमाजी बन जाएंगे, अच्छे हाजी बन जाएंगे, अच्छे उमरा करने वाले बन जाएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा रमजान रोजदार बन जाएंगे। इरशाद फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बात एक अमल की है, एक अमल की बात की है, बात सारे अमल के साथ वही है जो एक अमल के साथ है, इशारा एक अमल पे दिया है नबी पाक समझे, बात सारे अमल के साथ वही है, उसको अमल को तोड़ लो उसके साथ। फरमाया कि देखो जब तू नमाज पढ़े तो ये सोच के नमाज पढ़ के ये तेरी आखिरी नमाज है, कितनी मामूली बात है। नमाज पढ़े तो ये सोच के पढ़ कि ये तेरी आखिरी नमाज है, जब रमजान में जाए तो ये सोच के तेरा आखिरी रमजान है, जब हज करे तो ये सोच के तेरा आखिरी हज है, और इस तरह से अदा कर उस नमाज को कि जैसे कि दुनिया से जो आदमी जा रहा होता है और वो उसके लिए आखिरी नमाज होती है, वो किस पे यकीन, बड़ा मुश्किल काम है कि भाई ये मौत मेरे सर पे खड़ी है, ये सोचते हैं पता तो नहीं चलता ना मौत का आदमी को, यकीन भी नहीं आता, लेकिन जिसको पता चल जाए मौत का साल के तौर पर, फांसी पे लटकने उसने या एक दिन के बाद या दो दिन के बाद उसको मौत आ जानी है, उसकी बात पे हमें ज्यादा यकीन आएगा। अल्लाह के कुरान पे यकीन नहीं आ रहा कि हर वक्त तैयार रहो मौत के लिए, कितना फर्क देखे। हकीकत तो यही है कि फांसी वाली बात तो फिर भी बच सकता है आदमी, मैं तो ये कहता हूँ ठीक है, अल्लाह सुब्हान व तआला ने जो लिख दिया वो तो मिट ही नहीं सकता, सांस मौजूद है। बकौल हज़रत अली करमुल्लाह वजह के मैं तो इतना यकीन नहीं करता जितना पलक झपकती है मेरी, कि पलक ऊपर जाती है नीचे आने तक मैं जिंदा रहूंगा या नहीं रहूंगा, सिर्फ इस फासले के अंदर इंसान मर जाता है, यकीन करें आप। कितना टाइम लगता है इसमें, ऊपर पलक जाइए नीचे झपकते हैं ना पलक, हम इतना टाइम लगता है जान निकलने इंसान के फारिग होने के अंदर, उस वक्त भी सोचता है कि अल्लाह कहाँ गई मेरी नमाजें, कहाँ गए मेरे रोजे, कहाँ गए, सब रियाकारी हैं, बेखबरी हैं, झूठ फराड था, तस्व इख्तियार किया वो भी झूठ था, अच्छे अच्छे रास्ते इख्तियार किए वो भी झूठ था, अल्लाह वाले का हाथ पकड़ा वो भी झूठ था, मस्जिद में जाता था वो भी झूठ था, हर चीज को तमाशा दुनिया पर मबनी कर लिया था, मियारी मेरा दुनिया था, रमजान भी दुनिया, नमाज भी दुनिया, हलूम भी दुनिया, जो कुछ बने दुनिया सबसे पहले हमारे सामने मुकद्दर बनती है फवायद के। हमने सोचा ही नहीं कि सब कुछ ज़खीरे आखरत है, ज़खीरे दुनिया नहीं है, वरना ना मानना मेरी बात को, बात हकीकत यही है कि क्यों आया नहीं बताओ, से उठते ही नहीं कर रहे जब तक हमें दुनिया का फायदा नजर न आए, चलते ही नहीं आगे, हमने कोई चीज मस्जिद बनानी नहीं जब तक हमें पता ना चले कि इसके बाद में फायदा क्या होगा, ऐसी चीज उस वक्त पता चलेगा मौत इतने करीब है तो अल्लाह के नबी ने क्या रग को यकीन ऐसा पैदा कर ले अल्लाह की बात पे कि मौत ये नमाज पढ़ के जा रहा हूं ये आखिरी नमाज है, उससे पूछे जो फांसी पे चढ़ने का हुक्म हो गया हो और सुबह उसने मरना हो उसको कह भी तेरी आखिरी नमाज है पढ़ ले जो पढ़ना है, उस नमाज में जो इखलास होगा तो इंशाल्लाह मैं कहता हूँ किसी औली अल्लाह के अंदर भी इखलास नहीं होगा, जो उस जेल खाने के अंदर कोठी पड़े कातिल को इखलास मिल जाएगा उस वक्त उस नमाज में, मिलेगा नहीं मिलेंगे अल्लाह
तो सब दुनिया की लज्जतें खत्म हो जाएंगी। कहते छोड़ ये नमाज, इतना कुछ देते हैं, कहते हैं नहीं यार, सुख तो नमाज ही है, मेरा रब ही है, जहां मैं जा रहा हूं काम मेरा वहीं बनना है। मुमकिन है मैं समझता हूं अपने हुस्न शौक के तहत कि शायद बड़े बड़े औलिया अल्लाह से, अल्लाह जो माफ कर दो उसको, तो बड़े बड़े औलिया अल्लाह से ज्यादा मुकाम ले जाए अपने इखलास की वजह से। इखलास तो आया ना उसमें, तो ये है। जब कोई अमल भी आप करें, नमाज से लेके जितने भी अमाल अल्लाह पाक ने बताए, जैसे बाएं असर में जिक्र किया है, कहते ये तो भाई आखिरी जिक्र है हमारा, आखिरी नमाज है, इसके बाद तो फिर देखें जिक्र के मजे कैसे लगते हैं, हसबन अल्लाह का मतलब कैसे समझ, ला इलाह इल्ला सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, फिर देखें किधर से निकलता है, पेट से निकलता है, जबान से निकलता है, या अल्लाह हुक्म दिल से निकलता है, पता फिर चलता है इंसान, ला इलाह सुभानक इन्नी कुंतु, या अल्लाह मैं तो जालिम हूं, जुल्म किया सारी जिंदगी अपनी, नमाजें छोड़ी, सुनतों को छोड़ा, गुनाह मैंने किए, फ्रॉड मैंने किए, नमाजों को धोखा दिया, दुनिया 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 हर लिहाज से चक्कर दे के दुनिया, इधर से दुनिया शक्ल बदल के दुनिया, सब दुनिया को घुमाया, ला इलाहा इल्ला अंता, तू फजल करने वाला है, मैंने तो जुल्म किया है, तू मुझे बख्श दे। ये उस आदमी पुकार है जो समझे कि आखिरी नमाज पढ़कर जो कह रहा है अल्लाह मुझे बख्श दे, ये जिक्र वो इंसान का जिक्र बन जाता है, समझे कि ये मेरा आखिरी जिक्र है, और रमजान का जिक्र है, रमजान में अल्लाह दुआ सुनते हैं, फिर उसको कीमत पता चलेगी कि भाई रमजान के अंदर बैठ कर जिक्र कैसे किया जाता है, या फिर वही कल फिर आ जाएंगे, आज जिक्र कर ले शाम को फिर जिक्र है, अपने पढ़ कर आगे चल पड़े, तो इससे कोई तब्दीली नहीं आएगी हमारे अंदर। जब तक प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फार्मूला है, अगर ये इस्तेमाल करके देख लें, हर वक्त जब भी कोई अमल नसीब हो जाए अल्लाह पाक का आखिरी है, बस खत्म, इसके बाद दूसरा नहीं आना, आखिरी चीज, आखिरी लफ्ज जो है ना वो इतना जबरदस्त है कि जब किसी चीज में आप कल, जैसे आप इंडिया गए हैं, इंडिया से आप कहेंगे जी आज आखिरी दिन है, तो वो आखिरी दिन आपका अजीब होगा, ये भी मैं सामान ले लूं, वो भी सामान ले लूं, ये भी मैं काम कर लूं, वो भी कर लूं, और खाना भी आखिरी बहुत ही बनेगा, घर वाले भी कहेंगे भाई आखिरी दिन इसका जा रहा है, आखिरी दिन ऐसे हो जाते ना, तब्दील होता है ना आखिरी के साथ नाम, हम तो है ही आखिर, हमारी नमाज आखिर, हमारा रमजान आखिर, हमारा जिक्र आखिर, हमारे तो है ही आखिर, हम तो है ही मेहमान, अब वो मेहमान है, ये नहीं कि हम नियत गाड़ के आएंगे हिलने ही नहीं जब तक हमें मेजबान नहीं कहेगा जी मैं तो जाना है जनाब, वहां पे अपॉइंटमेंट है, जब तक हमने निकलना ही नहीं, ऐसे भी तो होते हैं ना मेजबान, हम तो वो मेहमान बन के बैठे, वो मेहमान हम बन ही सकते दुनिया में, वो नहीं बन सकते, यहां हम क्या चौड़े होकर बैठेंगे, हम तो मेहमान वो हैं, आखिरी मेहमान है, अब आखिरी वक्त, आखिरी वक्त, आखिरी वक्त, यहां एक अजीब नुकता है, जो आखिरी मैंने बताया ना आखिरी वक्त जो होता है मेहमान का, तो कितनी लवाजमात होती हैं, कितनी मेजबान जो वो भी कदर करता है कि अच्छा भी जा रहा है चलो अब तो ये जा ही रहा है, खिला पिला दो कुछ तरीके से खाना वाना, ये वो ऐसे होता है ना। तो अगर कोई इंसान ये समझ जाए कि भाई मैं आखिरी हूं, अल्लाह का क्या हूं, आखिरी मेहमान हूं, तो अल्लाह की तरफ से हर वक्त मेजबानी उतरेगी उस पर, हर वक्त कर्म के जलवे होंगे, क्योंकि तो वो कह रहे आखिरी है तो इस पर नवाजो, तो फिर जा रहा है इस दुनिया से, क्योंकि आखिरी मेहमान है मेरा, आखिरी वक्त है इसका, तो जो इस कुछ इसको अता करूं, लेकिन हम मांगते ही नहीं इस तरह से, हम आखिरी, हम तो बिस्तर बिछा के बैठ गए, जब बिस्तर बिछा के बैठ जाते हैं तो मेजबान तो तंग आ जाता है, ये तो हिलने वाला है ही नहीं आदमी, इसके तो सख्त फिश्ते भेजने पड़ेंगे, जूते मार के इसकी जान निकालेंगे, कांकड़े डाल के अंदर इसके जिस्म से निकालेंगे, और इसका मुंह हाथ पांव टेढ़ा करेंगे, तब ही यहां से जान छोड़ेगा, ऐसे नहीं जाने वाला। लेकिन जो समझता है आखिरी है, अल्लाह उसके लिए तो ऐसे फिश्ते उतारते हैं जो जन्नत से खुशबू लेके आते हैं, कारपेट लेके आते हैं, उनके बारे में तुम्हारे पास हदीस में आया है, जैसे उनके लिए क्या होता है कि कोई तकलीफ नहीं, बस एक रुमाल से सुंघा दो ना खुशबू का, बस एक खुशबू का रुमाल सुंघा दिया जाता है, वो आराम से चला जाता है, उसका घर ही नहीं है। अब जब घर समझो तो फिर मेजबान धक्के मार के निकालते हैं, निकल से दुनिया से, तेरा तूने ठेका बना लिया है और पीछे लाइन लगी हुई है, और फिर काफी रूह है जिन्होंने आना है, मंजी छड़ कहते हैं जिस तरह सहरा जो होती है, सहरा कहते हैं क्या लोग जाट आके ठहरते हैं, रात को ठहरते चले जाते हैं, सराय जो होती है ना,
तो सराय वालों इंतजार करता है कि भाई आदमी आई मीन लिस्ट पे चरपाई छोड़, उसी आदमी तो चरपाई पे लेना है, वो जनाब सोए पड़ा है तो क्या करेगा, फिर चरपाई से धक्का मारेगा, लाइन लगी हुई है। अल्लाह ताला ये कह रहे हैं तीन रूह है अभी, तू क्या चौड़ा होकर बैठ गया है, इंतजार कर रही है, तू जगह छोड़ेगा तो वो आए। सुबह शाम अस्पतालों के अंदर देखें आप बच्चे पैदा हो रहे हैं तो उन्हें आना है ना दुनिया में आना, दुनिया तो यही खत्ता अल्लाह ताला ने बनाया है, तो हम आगे हिलेंगे तो आएंगे ना, तो मेहमान हुए नहीं हम, सोचा हम तो जमे बैठे हैं। हर नमाज हमारी क्या होनी चाहिए, इस यकीन को पैदा करें अल्लाह के वास्ते, इस तरीके से या अल्लाह इस अमल को हमने हासिल करना है, हमें यकीन दे। उस पर जब यकीन हो जाएगा मेरी आखिरी नमाज है तो उसकी फिर अदायगी भी तो कुछ तरीके से होगी ना। अगर हमें यकीन हो जाए कि नमाज रमज़ान हमारा आखिरी रमज़ान है तो अशरम बटन तो नहीं मारेंगे हम रमज़ान में, फिर तो एक वक्त ज़ाय करने वाली बात नहीं होगी। पता होगा कि इस वक्त ये मेरा आखिरी रमज़ान है, इसकी हर घड़ी में एक के बदले सत्तर, सत्तर से सात दो गुना तक सवाब मिलता है, तो हर वक्त जबान पर अल्लाह का जिक्र होगा, तलावत होगी, गुनाहों से इज्तनाब होगा, दुनिया से नफरत होगी, बल्कि दिल ही नहीं करेगा हाथ लगाने को किसी चीज़ को, भागने का दिल नहीं करेगा। अल्लाह ने तो मना नहीं किया भाई तुम काम शाप ना करो, लेकिन अक्सर दिल नहीं करता आदमी, जब आखिर की तैयारी करते हैं ना आदमी, फिर दिल नहीं करता। नोट गुनू बैठ के मैं रोजे के साथ ऐसे थूक भी लगाते हैं साथ में, गिनते जाते हैं थूक ऐसे करते हैं ना, रियाल को ऐसे तो वो दूसरे रियाल को गिनते हैं, किस तरह गिनते हैं, उनका अजीब तरीका है गिनने का, अरब होगा यूं पकड़ लेते यूं करते हैं, रोजे टूट जाता है थूक लगाने से बार बार ना उसके ऊपर। तो मैं खैर रमजान में तो ये चक्कर छोड़ देना चाहिए। हाँ मैं तो तुम वो रखे आदमी क्या कहता है कैलकुलेटर, इतनी हजार ने की, इतनी लाख ने की, इतनी क्या अनगिनत, पता ही नहीं चले कि इसके बाद स्वाप क्या आ रहा है, बस गुना माइनस हो जाए बिल्कुल और अमाल ऊंचे हो जाए, दुनिया से नफरत हो जाए, हलाजत लगी दुनिया कि मैं मरने वाला हूं यार आखिरी मुझे रमजान में लाए। मिसाल के तौर पर फांसी लगी हुई है उस आदमी को, उसके सामने ये नोट रख दे नए बैंक से निकाल के कि यार गिनना है कितने पैसे, जितने गिने के सारे तेरे, वो कहेगा आग लगाओ इसको, मुझे एक सजदा करने दो, अल्लाह से अपनी माफी मांगू ताकि मैंने जाना है बख्शा जाऊं। रमजान में ये कैफियत मुझे आग लगा तमाम चीजों को, यार मुझे अपने आप को सही कर लेने दे, साल पड़ा है नमाज के बाद तो शायद उसी नमाज मिल जाए, साल पड़ा है एक साल, कैसी कैसी बीमारियां आती हैं, हादसात आते हैं, मुसीबतें आती हैं, और कितने लोग इस साल में बिछड़ जाते हैं, और तू किस चरा चौड़ा हुआ फिर रहे, अब भी तू किराए वसूल करता फिरता है और ये माल को घिनता फिरता है और ये हिसाब करता फिरता है, ये यकीन नहीं हुआ। क्यों अगर रमजान में मैं नहीं कह छोड़ दें यार, हाथ से छोड़ना नहीं होता, दिल की बात करो, नफरत आ जाए इन चीजों से, ये छोड़ो यार। जैसे माशाल्लाह चलो कुछ नहीं, एक स्टेप तो उठाता ही है ना आदमी, कि जो नौकरी वाले लोग हैं बेचारे कहते हैं चलो ये अगले दो हफ्ते दफा करो यार क्या काम पे जाना, उन्हें नफरत हो जाती है, कुछ लोग करते हैं नहीं करते ऐसे, पहले साल से कह देंगे ऐसा जी हमें तो आप छुट्टियां रखें अपने पास, रमजान आएगा ये उनको 15 छुट्टियां मिलती होंगी बेचारों को, या 15 ही मिलती होंगी 2 हफ्ते, तो कहते हैं ये 2 हफ्ते मेरे जो है जी पेश के देखी जाएगी, बीच में आएगा अल्लाह बचाएगा मुझे, बीमार मुझे ना बीमार होगा ना, ऐसे लोग बीमार भी नहीं होते माशे में, उनको ना बीमारी की लीव लेनी पड़ती, शुरू शाल से जो बुक करा देते हैं रमजान के लिए वो कम बीमारी की छुट्टियां देते हैं, अल्लाह हिफाजत करते हैं हर चीज से। और मुझे लगता है कि एक और ये अच्छा वादा हो गया कि जब वो कहते हैं ना कि मेरी रमजान के लिए बुक करा दें एडवांस, मैंने रमजान में छुट्टियां लेनी है, तो मुझे तो ऐसा लगता है अल्लाह ताला उस छुट्टियों की वजह से मुझसे अगर रमजान बुक करा लिया उसको इस रमजान में मारते भी नहीं, फिर अगर रमजान दे ही देते हैं अल्लाह खातिर हर चीज पे, कहते फ्रिज तो नाम काटो उसने, ये तो बुक कराए फिर छुट्टियां पहले तैयार हो गया, तब मैं उसको पूर्व क्या बुलाऊं ऊपर, चलो चाहिए तो उसको दे दो, नुकता निकलता है नहीं बोला निकलता, बात तो निकलती नीत पे चलता है। तो ये काम करने वाले तो माशाल्लाह देखें अपना काम कर तो दिया ना थोड़ा बहुत उन्होंने बेचारों ने, जहां तक जोर लगा सकते थे लगा दिया, यानी कुछ तो दुनिया से नफरत दिखाई ना उन्होंने, कैसी तैसे में जाइए बोनस शोनस जो कुछ है, मैंने हॉलीडे पे नहीं जाना, मैंने जाकर किसी रिजॉर्ट पर नहीं बैठना और जाके मैंने तमाशे नहीं लगाने, मुझे तो जी रमजान की रातें चाहिए बैठ के मैं जिक्र सुनूंगा बातें सुनूंगा अल्हम्दुलिल्लाह कुछ इबादत करूंगा, हाय बहुत बड़ी चीज है अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी बहुत बड़ी चीज है, हमसे तो अच्छा है बेकार थे कुछ फर्क ही नहीं, वही रूटीन है वही काम पे भागा रहे हैं, तो
वही वहां पैसे गिने जा रहे हैं, वही तजूरियां बढ़ी जा रही हैं, बल्कि और पैसे का चक्कर चलना शुरू होता है रमजान में। पैसे पैसे की आवाजें आती हैं हर जगह, जहां भी जाऊं आती है, नहीं आती आती है ना, खैर लाउड स्पीकर से आती। तो बहुत अच्छी बात यह है कि अल्लाह ताला ने ये हदीस सहन में डाली है, अब हम समझ जाए। और जो ये रमजान है इसकी भी ये नीयत कर लें कि भाई आखिरी रमजान है, और जितनी तैयारी कर सकते हैं कर लें, और दिल से नफरत होनी चाहिए इस दुनिया से, तब पता चलेगा कि वाकई ये बंदा जो है आखिरत की तैयारी के लिए तैयार है। दिल से नफरत हो हर चीज से, छोड़े यार वैसे इतना पकड़ने का बीवी के नजदीक ना जाना, अपनी बीवी है, अपनी बीवी है तो अल्लाह ने मना किया, अल्लाह के मना करने से पहले ही हमें नफरत होनी चाहिए कि हम इस चीज को छोड़ दें, कि नहीं दिल ही नहीं करता किसी चीज को भैया, सब बेकार है। ऐसे रमजान गुजारा छोड़ो यार, नहीं दिल करता, पता नहीं अभी मौत खड़ी, ये भी मैंने वक्त जाया कर दिया तो बड़ा काम खराब होगा, तब तक थक ना जाए इंसान, आंखें सुरख ना हो जाए इबादत के साथ, थक के लेटे तो लेट जाए इसमें, मैं नहीं कह रहा आप ऐसा कह, मैं बात कर रहा हूं वैसे, यानी इतना थक के लेटे तो लेट जाए, वरना तो कहेगा यार तो मशीन बन जाऊं मैं आखिरत की, क्योंकि ये रमजान ने अगर मुझे मुत्तकी बना दिया तो मुझे खुशखबरी मिलती है, फइन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, मैं अल्लाह का महबूब बन जाऊंगा, फिर मुझे कोई परवाह नहीं, महबूबों के लिए जन्नत जो अल्लाह ने तैयार की है उसका तो हिसाब ही कोई और होगा। एक इस इबादत से हम ये मुकाम ले सकते हैं, कितने दिन रह गए, मन करते हैं सारी खलाफात दुनिया के सब गुनाह सब चीजों को समेट के एक तरफ रख लें, अल्लाह के खौफ को अपने सीने में उतार लें, अल्लाह पाक मुझे और आपको ये तौफीक दे दे कि हमें ये आदत डाल दें खौफ खुदा की और आखिरत की, ताकि हर अमल हमारा जो है हर नमाज हमारी ऐसी हो जाए कि हमारी आखिरी नमाज है। वाह खुदा।